दोस्तों जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि इस वीडियो में आपके लिए गिफ्ट भी है, तो बात करते हैं उस गिफ्ट के बारे में। तो यहाँ पर आपके लिए वो गिफ्ट है साउंड इफेक्ट, यानी फ्री में आपको मैं ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जो कि ट्रेंड में चल रहे हैं। तो आप यहाँ पर वीडियो में डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, वहाँ पर जाके उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। और ट्रेंडिंग सारे के सारे जो है ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट है, तो यहाँ पर आपको ये सारे के सारे फ्री में मिल जाते हैं। आप इनको डाउनलोड करिए, यूज करिए, सभी के सभी साउंड इफेक्ट ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट है, इनका यूज जरूर करिए। तो